बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। तो आज हम लाहौर की तरफ जा रहे हैं। सैलाब का हमारे इलाके में सैलाब भी बहुत आया हुआ है और मौसम जो है वो भी आज फिर बादल आए हुए हैं। बारिश का मौसम आप देख सकते हैं सामने आसमान पे। ये रास्ता है जो हमारे गांव से बहावल नगर की तरफ जाता है और हम इस पे रवां दवा हैं, लाहौर की तरफ जा रहे हैं। और ये जी बहावल नगर से पहले ही बाहर से ही अपना आरिफ वाला रोड की तरफ जहाँ मिलता है उस पर हम जा रहे हैं। मौसम बहुत प्यारा है। ये जी आरिफ वाला रोड पे आ गए हम और बादल और धूप की आंख मचोली जा रही है। कभी धूप आ जाते, कभी बादल आ जाते हैं और पानी बहुत आए हुए हैं। ये जो है दरिया के करीब हम पहुंच गए हैं और ये पानी बाहर आया हुआ है बस्तियों के पास। अभी यहाँ से पुल जो है वो थोड़ा सा आगे है, आपको दिखाते हैं। पानी हर तरफ पानी पानी है। जी तो ये मछलियों वालों को पहले उठा दिया था, लेकिन अब ये फिर आ गए हैं पत्तन के पास। और ये आप राइट लेफ़्ट देख सकते हैं, पानी पानी हर तरफ है। और ये ब्रिज का मंज़र है। पानी बहुत ज़्यादा आया हुआ है, सैलाब है हर तरफ। होना नहीं चाहिए। लुड़ी याद पता नहीं यार, मैं हमारी हुई लुड़ी याद ही है क्या किस चीज़ लुड़ी याद ये नूरे वाला बन पे खड़े होके मैं बना रहा हूँ। ये पत्तन क्रॉस करके आरिफ वाला की तरफ ये बन है और इसके आप देख सकते हैं ये बन के साथ टकरा रहा है और घर डूबे हुए हैं। अभी मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा। सामने देखे सारे घर जो हैं वो देखे डूबे हुए हैं, छतों तक पानी आया हुआ है। जी तो हम ये आरिफ वाला रोड पे हैं, आरिफ वाला की तरफ जा रहे हैं और ये मरले से पहले का इलाका है। ये आप देख सकते हैं ये बाईपास है, ये नया बना हुआ आरिफ वाला बाईपास। और इस पे हम रवां दवा हैं लाहौर के लिए। इस साहिवाल रोड पे आ गए हम। आप हर वीडियो में देखते होंगे, बस ये कंस्ट्रक्शन ही चल रही है इधर, अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। साहिवाल रोड पे जा रहे हैं और यहाँ पे कोई अच्छा पेट्रोल पंप नहीं नज़र आ रहा हमें। अभी साहिवाल रोड के ऊपर हैं हम और साहिवाल रोड जो है ना वन में ख़त्म हुआ है कंस्ट्रक्शन की वजह से। ये लाहौर रोड अपना साहिवाल रोड पे ही हैं हम। और ये हाल है, इधर कंस्ट्रक्शन का काम बहुत सुस्त है, बस लाइनें लगी हुई हैं गाड़ियों की, जो है वन वे नहीं है। साहिवाल तक जो है ना बादल और धूप की आंख मचोली जारी है। सामने आप देख सकते हैं बादल भी काफ़ी आए हुए हैं, लेकिन धूप भी आ जाती है, बादल भी निकल आते हैं। और अभी तक हम साहिवाल रोड पे ही हैं। अभी बादलों ने सूरज को अपनी लपेट में ले लिया है और मौसम अच्छा महसूस होने लग गया है, व्यू बहुत अच्छा आने लग गया है। जी साहिवाल पहुंच गए हम और यहाँ से हम मुल्तान रोड पे चढ़ेंगे।
ये मुल्तान रोड है और यहाँ से हम यू टर्न लेंगे और साहिवाल की अपन लाहौर की तरफ मुड़ेंगे। ये सीधा मुल्तान जा रहा है और यू टर्न लेंगे तो फिर लाहौर की तरफ मुड़ेंगे। लाहौर मुल्तान रोड है, साहिवाल हमने क्रॉस कर लिया था और मंजर बड़ा प्यारा लग रहा है, व्यू बहुत प्यारा लग रहा है। ये पहला टोल प्लाजा आ गया है, ओकाड़ा टोल प्लाजा। ओकाड़ा के कैंट क्रॉस कर रहे हैं अभी हम। ये रोड भी जो है ना बस कहीं कहीं से टूटा हुआ है ओकाड़ा के पास। ये ओकाड़ा बाईपास है, ये ओकाड़ा बाईपास पे हम जा रहे हैं। काफी अच्छा बना हुआ है ये। पत्तोकी का जो पुल है फ्लाईओवर, वो क्रॉस करते ही जो ट्रेन के ऊपर है बना हुआ ब्रिज, वो क्रॉस करते ही टोटल का पंप आता है। वहाँ पे हमने क्लब सैंडविच खाया, बहुत मज़े का बना हुआ, नमाज पढ़ी थी और अभी हम मुल्तान रोड पे फिर आ गए हैं और लाहौर की तरफ रवाना दवा हैं। शाम भी होने को है, शाम का वक्त हो गया और हम इस वक्त लिंक नहर जो है वो क्रॉस कर रहे हैं। लिंक नहर के अंदर पानी है और इसको हम क्रॉस कर रहे हैं। शाम का वक्त हो चुका है। ये ट्रक की बत्ती के पीछे लग गए हैं जी। अब सही ट्रक की बत्ती के पीछे लगे हैं, इसे कहते हैं ट्रक की बत्ती के पीछे लगना। आज बहुत रश है, ट्रकों की लाइनें हैं और सही तरह चला नहीं जा रहा रोड पे। लाहौर करीब आते ही रश हो जाता है और शाम को वैसे ड्राइविंग का मज़ा भी आता है। लाइटों में आप देख सकते हैं, सड़क भी अच्छी लगती है। रिंग रोड पे आ गए हैं, जैसा कि आप वीडियोस में देखते रहते हैं। और अब रिंग रोड जो है ये इधर कोई ब्रेक नहीं है। बस मिलते हैं किसी और व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।